तो गाइस आप देख रहे हैं हमारे पास आया है आपका बोलेरो पावर प्लस BS6 है, जिसमें कि DEF ईरो 9 स्टार 570 किलोमीटर आ रहा है। और देख रहे हैं आप डेफ का लाइट जो यहाँ ब्लिंक कर रहा है। तो अभी डायग्नोस करके देखते हैं इसमें क्या प्रॉब्लम है। तो स्टार्ट करने के बाद हमने DTC किया है तो हमें मिला DEF डोजिंग मॉड्यूल ओपन लॉट। तो इसका जो भी है आपका डेफ का जो डोजिंग मॉड्यूल है उसमें कुछ प्रॉब्लम है, तो हम देखेंगे। बोनेट खोल के आगे देखेंगे क्या प्रॉब्लम है उसमें। नेगेटिव में एक प्रोब लगाई दिया मल्टीमीटर का, एक वायर में देखा हमें 3.52 वोल्ट आ रहा है, और दूसरे में आपका 12 वोल्ट आ रहा है। तो प्रोब को पॉजिटिव में लगाएंगे तो आपका ये जो आ रहा है आपका 12 वोल्ट आ रहा है, रेफरेंस वोल्ट है। और जो दूसरा देखेंगे एक बार, इसमें तो आपका -52 जो ECM से आ रहा है, अगर पॉजिटिव में लगा के देखेंगे तो हम पॉजिटिव में लगा के देखें तो इसमें आ रहा है 8.64, और नेगेटिव में लगाएंगे तो -51 आएगा। तो हमारा मोटर तो सही है, मोटर का जो करंट है वो सही है, वोल्टेज जो आ रहा है। तो हम डोजिंग मॉड्यूल बदली करके दूसरा लगाएंगे, दूसरा लगा के फिर देखेंगे ये कोड बन रहा है कि नहीं बन रहा है। तो खोलते हैं अभी। हमने नया डोजिंग मॉड्यूल लगाया तो अभी सब फिट कर रहे हैं। तो ये लॉक नहीं बैठेगा तो फिर आपका प्रेशर का सीना आ जाएगा। ये लॉक हो गया है तो नया डोजिंग मॉड्यूल लगा दिए, इसका वायरिंग भी तो अभी डायग्नोस करके देख रहे हैं। डायग्नोस में आ गए हम, महिंद्रा में आ गए। तो देखेंगे अभी, ये देखिए जो आपका DF डोजिंग मॉड्यूल ओपन लॉट आया था वो हील हो गया। SCR इंडेसमेंट आपका जो 1N800 जो आया था हिस्ट्री में चला गया। तो क्लियर कर देंगे, क्लियर करके देखेंगे अभी तक चेक लग गया है कि नहीं गया। स्टार्ट करेंगे, स्टार्ट करके देखेंगे। तो देखिए जो चेक लाइट आया वो भी क्लियर, माल फंक्शन भी चला गया, दोनों क्लियर हो गया आपका जो था।